मैं वेट वेट मैं मैं बहुत एक्साइटेड हूँ. अभी आज सुबह ही एक स्क्रीनिंग हुई है मीडिया के लिए एंड दे हैव ऑल रियली लाइक द फिल्म एंड सो या इट्स कम आउट रियली नाइस. हमने भी पहली बार देखी थी. मैंने अभी तक सिर्फ डबिंग स्टूडियो में देखी थी फिल्म बट अभी पूरा होने के बाद इट्स कम आउट वेरी नाइस. इट्स लवली. Unfortunately, इस फिल्म में आई डिड नॉट हैव सीन विद जैकी सर बिकॉज आई एम प्लेइंग हिज फर्स्ट गर्ल फ्रेंड इन हिज यंगर डेज. सो सो या सो माई एंट्री इज वेन द फ्लैश बैक स्टार्ट इन ब्लैक एंड वाइट. सो यस फील्ड सेम है मीडियम्स अलग हैं. So it is not very difficult to juggle between everything because short films get over in 2 days. Plays take a lot of effort and rehearsals and everything, but it's a process and it's always nice to be a part of plays because it always keeps helping you grow and polish yourself as an actor. And films obviously, so yeah, I don't think medium should be a barrier or anything. I think all mediums are great. मैं बस कहना चाहती हूँ प्लीज़ वॉच ऑल माई वर्क लव ऑल माई वर्क. ये फिल्म प्लीज़ देखिए द प्ले बॉय मिस्टर सानी. आई एम श्योर यू ऑल विल लाइक इट एंड यू विल रिलेट टू इट एंड आई मीन आई थिंक एवरी पर्सन विल रिलेट टू सम कैरेक्टर और सम स्टोरी यू नो व्हेन दे वॉच द फिल्म एंड इट्स गॉट ग्रेट परफॉर्मेंसेज एंड तारिक हैज़ डायरेक्टेड इट ब्यूटिफुली. ही इज़ रिटन इट ब्यूटिफुली. द डायलॉग्स आर रियली नाइस. It's just entertaining. Just watch it. Thank you so much. Thank you. बहुत एक्साइटेड हूँ. ये फिर लग रहा है कि शायद मैंने अच्छी फिल्म बना दी है. ऐसा फीडबैक आ रहा है. फिल्म इज़ ऑलरेडी ऑनलाइन. आई जस्ट चेक एंड आई रेड वन ऑफ द रिव्यूज ऑल्सो क्वाइट पॉजिटिव. सो ऑफ कोर्स आई एम नेचुरली एक्साइटेड. वेरी एक्साइटेड. कॉम्प्लीमेंट्स तो बहुत मिल रहे हैं आप लेकिन उसको क्या बात करें देखो. छोड़िए. सो जैकी सर भी है. अगर बात करें कास्टिंग की काफ़ी लंबी कास्ट भी है देखा जाए. एक शॉर्ट फिल्म में कास्ट करना मल्टीपल कास्ट कुछ दिक्कत भी हुई आपको? नहीं मुझे ऐसी कोई ख़ास दिक्कत नहीं पेश आई कास्ट करने में क्योंकि एक बार जग्गू दादा को स्क्रिप्ट अच्छी लगी तो एवरी थिंग जस्ट फेल इन टू प्लेस एंड most of the actors are my friend, all of them in fact, you know. So when you work with friends it's easy and not and they have not worked because they are friends, because they also like their parts, you know. So that was dekhiye aajkal jo hai audience ka attention span bahut kam ho gaya. Logon ke paas waqt nahi hai. लोग ऑन द मूव देखते हैं. आजकल स्मार्टफोन के का ज़माना है. एडिक्शन है उसका टेक्नोलॉजी. तो ऑन द मूव यू कैन सी नो एंड देयर इज स्पेस फॉर दिस काइंड ऑफ कंटेंट दिस काइंड ऑफ ड्यूरेशन इन द डिजिटल मीडियम. तो ये इस तरह की फिल्में तो बनती रहेंगी. दैट्स द फ्यूचर ऑल्सो आई थिंक. मैं एक पीरियड ड्रामा बनाना चाहता हूँ. Not a high budget, not like a period, but like a human story. उसके बारे में अभी इतना ही बता सकता हूँ मैं.
جی میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ دا پلے بوائے مسٹر ثانی دیکھیں, اور اگر آپ کو اچھی لگے اس کو لائک کریے, شیئر کریے, کیونکہ آج کل تو یوٹیوب انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, ہاں وہی ہمارا پردہ ہے, تو پلیز اسپریڈ دا لو. تھینک یو. تھینک یو. شارٹ فلم کو لے کر کیا کہنا چاہتے ہیں, مطلب کس حساب سے؟ یار ایکسائٹمنٹ تو ہوتی ہے, آپ کی فلم ہے تو ایکسائٹیڈ ہیں, بالکل ایکسائٹیڈ ہیں. ہاں میں نے فلم دیکھی ہے. خود کا بھی اچھا ہی تھا, جیکی سر کا ینگر رول پلے کرنا, اور تھوڑا ایکسپیکٹڈ ان کو بھی ہوگا کہ بھائی کیسے کرے گا کیسے نہیں کرے گا. آئی تھنک وہ بہت خوش ہیں تو میں بہت خوش ہوں. اچھا رسپانس ہے, میڈیا کو اچھی لگی فلم. کافی اب بھی دیکھ رہے ہیں آپ, کافی تالیاں بج رہی ہیں اندر, اسکریننگ چل رہی ہے, تو اٹس اے گڈ رسپانس فرام میڈیا ایز ویل. یہ شارٹ فلمس بیسکلی ڈھائی گھنٹے کی فلم کو 25 منٹ میں کہنا ایک اپنے آپ میں بہت بڑی بات ہوتی ہے, کیونکہ آپ ڈھائی گھنٹے کی فلم میں ایک بگننگ, ایک مڈل, ایک اینڈ بنا سکتے ہیں, مگر چھوٹی ڈیوریشن میں اسی کو اس طرح سے رکھنا, اس فارمیٹ کو, تو بڑا مشکل کام ہے. اور طارق صدیقی ہمارے ڈائریکٹر ہیں, انہوں نے بہت اچھی لکھائی کی ہے, بہت اچھا ڈائریکٹ کیا ہے فلم کو, تو اور سب کردار بڑے اچھے طریقے سے نبھائے ہیں سب لوگوں نے. نہیں نہیں ایسا نہیں, شارٹ فلم کیوں خطرہ ہو گیا یار, ایسا کچھ نہیں. میں یہ کہنا چاہوں گا یہ ریلیز ہماری فلم ہو رہی ہے آج 24 تاریخ کو رائل اسٹیک بیرل سلیکٹ لارج شارٹ فلمس کے فارمیٹ پہ, آپ یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں کل سے, اور امید ہے آپ کو اچھی لگے گی. اور جو میں نے کیا ہے جیکی اشراف سر کا ینگر ایک پارٹ کیا ہے, وہ بھی آپ لوگوں کو اچھا لگے گا. دیکھیے بڑی لائٹ ہارٹیڈ سی فلم ہے, ایموشنل بھی ہے, سو آئی ایم شیور انجوائے. تھینک یو. جب بھی کسی فلم میں کام کرتے ہیں اس کی ایکسائٹمنٹ تو ہوتی ہے, اس کا کیا رسپانس ہے لوگوں کے ساتھ وہ ہوتی ہے, لیکن صبح میں ہم نے پریس کانفرنس میں فلم دیکھی اور بہت پیار ملا اس فلم کو, اور شارٹ فلم ہے, میری دوسری شارٹ فلم ہے, ابھی حال ہی میں پلس مائنس آئی تھی, سو آئی ڈو ہوپ اس کو اتنا ہی پیار ملے, اور کچھ بہت پیارے دوستوں کے ساتھ اس میں کام کیا ہے, سو آئی ایم ریلی تھرلڈ اباؤٹ اٹ. مجھے لگتا ہے ہماری انڈسٹری کے سب سے پیارے لوگوں میں سے جگودا ہیں, اور ٹو نو ہاؤ ٹو ٹریٹ اے وومن دا وے شی شوڈ بی ٹریٹڈ, آئی بہت پہلے سے, مطلب ہی از سچ اے لولی جینٹل مین. ابھی مجھے یاد ہم لوگ ایونٹ میں تھے, اینڈ سب ہی میڈ شیور کہ آپ اپنی گاڑی میں بیٹھیں آرام سے, سو دیز تھنگز ریئلی میٹر اے لاٹ, اینڈ ویری گریشیس, ویری لولی, اینڈ مجھے بہت بہت پسند ہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ شونے کا کردار ان سے بہتر کوئی اور نبھا سکتا تھا. لمبا سمے دیا ہے اور یہ دو شارٹ فلم کچھ
कुछ अलग करते रहना बड़ा ज़रूरी है, अपने आप को रीडिस्कवर करते रहना बहुत ज़रूरी है, और आजकल का माध्यम शॉर्ट फिल्म्स है, तो उन्हें देखना, उनका एक हिस्सा होना, और कैसे लोग इस माध्यम से एक उंगली दबाने से आपकी फिल्म देखते हैं, वो मेरे लिए बड़ा एक इंटरेस्टिंग मामला है. सो एन्जॉइंग दैट पार्ट ऑफ इट. मैं कभी सोच के काम नहीं लेती, मुझे जो अच्छा लगता है ले लेती हूँ, माध्यम की इतनी परवाह नहीं करती, लेकिन ये नया है तो इट्स लवली फॉर मी, और अच्छा प्यार मिल रहा है इस माध्यम में भी, सो आई एम एंजॉयिंग इट. ऑफ कोर्स आई विल डू मोर. सबसे पहले तो जो पोस्टर है, जब मैंने पोस्टर देखा था तो कुछ और विजुलाइज करके आई थी, और जब फिल्म देखी तो एक बहुत ही स्वीट सी, बहुत ही खूबसूरत सी कहानी है, और किरदार बहुत खूबसूरत लिखे गए हैं, और बहुत बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म किए गए. A lot of surprises and a very sweet message, a very sweet film. I think it's really sweet. That's all I can say. जैसे कि मैंने कहा कि मेरे पसंदीदा एक्टर रहे हैं, आज भी हैं, तो it's so nice to see him on screen always. He's a fabulous, also good-looking actor. तो उनका, जैसे कि मैंने कहा कि उनका किरदार बहुत ही खूबसूरती से लिखा गया है, और उन्होंने बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म किया, एंड इट्स सो नाइस टू सी, इट्स इट फील्स लाइक एन ऑनेस्ट फिल्म. काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि छोटे शॉर्ट से पीरियड में आप, शॉर्ट टाइमलाइन में आप एक कहानी दिखाना चाह रहे हैं, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है. मैंने कभी की नहीं है, ज़रूर करना चाहूँगी, अब तक फिल्में ही की हैं, टेलीविज़न की है, बट या इट्स वेरी स्वीट, बिकॉज 20-25 मिनट में आप एक पूरी फिल्म, आपको लगता है जैसे आप एक पूरी फिल्म देख रहे हो, द वे इट्स शॉर्ट इज़ ऑलमोस्ट लाइक अ फिल्म, सो इट्स रियली नाइस. थैंक यू सो मच. देखने के बात करें, थैंक यू. डिड यू गाइस सी इट? हाँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि छोटी फिल्म में इतने बड़ी मैसेज जा रही है, एंड देयर आर सो मेनी थिंग्स हैपनिंग, पीपल आर रियली एक्साइटेड अबाउट द फिल्म, एंड जैकी श्रॉफ, यू सो, मैं सबसे कहती रहती हूँ कि उनकी आवाज़ अंदाज और उनकी आँखों से, यू नो, यू प्ले, ही प्लेज द कैरेक्टर इन सच अ ब्यूटिफुल वे, एंड अर्जुन एंड ताहिर एंड दिव्या दत्ता एंड मंजरी, आई थिंक द टीम इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड फील्स वेरी नाइस, इज रिटन वेरी वेल एंड डायरेक्टेड ऑल्सो वेरी वेल, तो बहुत मज़ा आएगा सबको देख कर. मुझे लगता है अटेंशन स्पैन लाइफ में लोगों का कम हो चुका है, एंड नॉट एवरीबडी वॉन्ट्स टू बी सिटिंग देयर फॉर 2 hours एंड डूइंग थिंग्स, सो इट्स अ गुड थिंग कि अगर छोटे टाइम में तुम्हें 2 घंटे की फिल्म समझ में आ जा रही है, सो इट्स अ ग्रेट थिंग. यस, या सी, इंटरेस्टिंग चीज़ें आती है तो करते हैं, नहीं तो थिएटर करते हैं, और उसी में खुशी मिलती है. फालतू चीज़ें करने से अच्छा है कि ना करें, राइट? सो यू चूज़ क्वालिटी ओवर क्वान्टिटी. शेयर कर सकती हूँ कि नहीं पता, लेकिन यार जो भी अच्छा आता करते रहते हैं, सो अभी तो कुछ नहीं कह सकते. थैंक यू सो मच. Thank you.
एक्चुअली वी आर रियली इम्प्रेस्ड एंड रियली लाइक बहुत मज़ा आ रहा है हम लोग को तारिक सर के साथ में काम करने के लिए एंड इट्स रियली अ गुड एक्सपीरियंस फॉर अस एंड एज वेल एज हिम ऑल्सो इज रियली वेरी शाई टू टॉकिंग ऑन द लाइक गिविंग बाइट्स एंड ऑल बट आई थिंक शायद आप लोग को भी आपने फिल्म देखी होगी तो आपको भी डांस पसंद आया हो इट इज़ ए समथिंग ओल्ड स्टाइल एंड जैज सिक्सटी स्टाइल मुश्किल तो बहुत होता है लेकिन हम लोग के लिए सबसे ज़्यादा आसान था बिकॉज इट वॉज जैकी दादा एंड जैकी दादा वॉज देयर इवन तारिक सर ऑलरेडी उन्होंने बता दिया था जज कर दिया था कि ऐसा करना है ऐसा करना है ऐसा करना है इट वॉज वेरी गुड एंड वी हैड टू मच फन इन दैट मुश्किल एक्चुअली ये था कि इवन उनका बेटा टाइगर श्रॉफ इज लाइक ह्यूज एक्टर एंड इवन आई एम अ फैन ऑफ हिज एवरीबॉडी आर फैन ऑफ हिम बट आई थिंक उनको हम लोग उन्होंने बहुत कंफर्टेबल फील करवाया लाइक इट वाज लाइक रियली इंप्रेसिव एंड बोलो कि आप मेरे बच्चे लोग हो तुम लोग दोनों सो इट इज लाइक वेरी इट इज वेरी हम्बल एंड लाइक अ डायर टाइप से ना तो बहुत अच्छा लगा उनके साथ में काम करके ऐसे ऑडियंस जब आपने अपना काम देखा पेपर पर दे क्या कुछ फीलिंग थी आपकी क्या कुछ हम लोग तो बहुत टाइम से एक्साइटेड हैं और एक्साइटेड थे और खासकर जब एंडिंग में नाम आया कोरियोग्राफर हर्षा चौहान एंड ऑफ कोर्स इट्स अ बिग इट्स अ ह्यूज थिंग फॉर अस दैट पीपल अप्रिशिएटिंग आवर वर्क क्या कुछ कहना चाहती है शॉर्ट फिल्म को लेकर अपने काम हम सुनते हैं बोला था कि आप फिल्म देखो एंड प्लीज अप्रिशिएट करो सो इन फ्यूचर ऑल्सो वी कैन मीट अगेन टुगेदर एंड काम हम लोग काम कर सके हम लोग को भी मौका मिले दोबारा काम करने का थैंक यू आप क्या ऐड करना चाहेंगे सॉरी अपने फैंस से क्या कुछ कहना चाहेंगे आप फैंस तो अभी उतने नहीं हुए अगर शायद ये देखने के बाद फैंस बने तो बहुत कुछ होता है थैंक यू सो मच थैंक यू बहुत बढ़िया लगी बहुत बढ़िया लिखी हुई फिल्म बहुत बढ़िया शूट की हुई पहली मल्टी स्टार और शॉर्ट फिल्म देखी मैंने इसमें इतने सारे स्टार्स हैं तारिक से पूछो कितना मुश्किल होता है कि 20 मिनट की फिल्म में जो 20 तो स्टार है उसकी फिल्म में वेरी गुड वेरी नाइस मैन वुमन रिलेशनशिप हाउ रिलेशनशिप्स आर नेवर कंप्लीट
एंड हाउ दे स्टिल आर कम्प्लीट। जैकी का तो मैं बचपन से फैन हूँ, तो जैकी मुझे पर्दे पे दिखता है तो मुझे अच्छा लगने लगता है। मुझे पता नहीं, मुझे ऑडियंस का मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं डायरेक्टर्स का फ़ैन हूँ जो शॉर्ट फिल्म्स बनाते हैं, जो इतने में एक कहानी कह देना वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ी आर्ट है। तो आई गेट वेरी अमेज्ड बाय पीपल हु मेक शॉर्ट फिल्म्स। नहीं, मेरे दिमाग में शॉर्ट फिल्म का, मैं भी बोल रहा था तारिक से कि कैसे बनाते हैं लोग शॉर्ट फिल्म, इतने छोटे में पूरी बात, पूरी कहानी, बिगनिंग मिडिल एंड कैसे करते हैं, तो मुझे अभी तक ख्याल नहीं आया। अरे फिल्में बना रहे, लिख रहे, एक तैयार है, एक लिख रहे, बताता हूँ अलग किसी दिन।